ये देखो फ्रेंड्स, टोयोटा फॉर्च्यूनर कार, बहुत ही अजीब टाइप का नॉइज़। ये देखो देवू टेस्ट कर रहा है, सुन रहा है उधर से। हमने ब्रेक पैड फैड सब खोल के, पूरा चक्का पूरा खोल के क्लीन किया, फिर भी ये नॉइज़ नहीं आ रहा है, नॉइज़ नहीं जा रहा है। ये देखो देवू टेस्ट कर रहा है, आवाज़ सुन रहा है उधर से, ची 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 टाइप का आवाज़ है। ये देखो आप भी थोड़ा सा गौर से सुनिए, आपको भी सुनाई देगा। एकदम लेफ्ट साइड से आवाज़ आ रहा है, ऐसा लगता है कि डिफरेंशियल नहीं तो चक्का से कहीं से आवाज़ हो रहा है। तो हम बारीकी से चेक करेंगे इसको, चेक तो कर रहे हैं अभी, फिर भी बारीकी से हर चीज़ को चेक करेंगे, देखेंगे एक्चुअली इसका क्या चीज़ का नॉइज़ है। अरे नॉइज़ तो सॉल्व करेंगे ही, थोड़ा सा परेशान करेगा लेकिन नॉइज़ सॉल्व करेंगे। ये देख सकते हो गाड़ी का स्पीड अभी बिलो 20 है, ज़्यादा स्पीड में आवाज़ नहीं करता है। ये देखो थोड़ा सा स्पीड बढ़ाएंगे तो आवाज़, थोड़ा सा स्पीड बढ़ाएंगे तो आवाज़ बंद हो गया, फिर 30 के नीचे कर देंगे तो आवाज़ आएगा। अभी तो आवाज़ नहीं आ रहा है, 30 के नीचे करेंगे तो फिर आवाज़ आएगा। अभी नहीं आवाज़ आ रहा है। ये देखो अभी अभी आवाज़ स्टार्ट हो गया। देखो देखो ध्यान से देखो कहाँ से आवाज़ आ रहा है। ये देखो ची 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 करके आवाज़ आ रहा है। কি হলো, আমি দেখছি তুমি গাড়ি চালাও। देवू डर गया देवू। अरे आवाज़, कैमरा लिया आवाज़। सुने फ्रेंड्स, चक्का के पास में एकदम मोबाइल को लेके गया है, आवाज़ आपको सुनाना कंफर्म करने के लिए। तो अभी तो टेस्ट ड्राइव कर रहे हैं, देखते हैं आवाज़ कहाँ से मिलता है, आपको ज़रूर बताएंगे। उम्मीद करता हूँ कि बियरिंग से आवाज़ हो रहा है, नहीं तो डिफरेंशियल से। खोलेंगे, चेक करेंगे, फिर आपको बताएंगे। चलिए थोड़ा गाड़ी घुमा लेता है, बहुत दूर, काफ़ी दूर आ गए हैं, 5-7 किलोमीटर। चले गाड़ी घुमा लेते हैं, अभी करते पॉज।